अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान वर्ड बाय वर्ड और आबिद राजा चैनल की तरफ से आज मैं आपको छींक आने पर क्या दुआ पढ़ते हैं और जो सुन रहा है उससे वापस जवाब में क्या कहना चाहिए ये पढ़ाऊंगा आपको। उससे पहले तमाम दोस्तों से कहूँगा कि वीडियो को आपने शेयर ज़रूर करना है, लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल बटन पर क्लिक कर दें ताकि डेली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो आज का जो लेसन है हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छींक आने पर दुआ। अल्हम्दुलिल्लाह। क्या बोलते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ये बच्चों को ज़रूर सिखाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। अपने बच्चों को ये छोटी छोटी दुआएं सिखाया करें ताकि उनको इस्लाम से प्यार बढ़े और इस्लामिक दुआएं सीख सकें। इनका जो दुआओं का मतलब होता है वो बहुत ही अच्छा होता है। अरबी में अगर हमें समझ नहीं आती तो उर्दू में देख सकते हैं कि हम अल्लाह ताला से क्या मांग रहे होते हैं। अब देखें, छींक मारने वाला कहेगा अल्हम्दुलिल्लाह और इसका मतलब होगा तमाम तारीफ़ें अल्लाह अज़्ज़ व जल के लिए हैं। कितनी प्यारी बात है। क्या कहेंगे हम? अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके जवाब में जो होगा अब छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने वाले के लिए दुआ जो वापस आप उसको दुआ देंगे। अब देखिएगा कि जो छींक पास बैठ के सुन रहा है, जब आप कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, छींक मारने वाला कहेगा तो उसके जवाब में जो पास उसका भाई जो दोस्त कोई भी बैठा होगा वह कहे यरहमुकल्लाह। यरहमु मीम पेश मुँह है। यरहमुकल्लाह क्या है? यरहमुकल्लाह। इसका मतलब होगा अल्लाह अज़्ज़ व जल तुझ पर रहम फरमाए। अब देखिए कितना प्यारा है। अल्लाह अज़्ज़ व जल तुझ पर रहम फरमाए। आप छींक आपने मारी और आपके पास जो बैठा है उसने फिर आपको दुआ भी दी। उस छींक मार के आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाह और उसके जवाब में उसने वापस आपको कहा यरहमुकल्लाह, अल्लाह अज़्ज़ व जल तुझ पर रहम फरमाए। ये दोनों दुआएं आपने याद भी करनी है खुद और बच्चों को ज़रूर याद करवाया करें। तो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।